हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्लॉगर क्वीन। चलतु आज ब्लॉग स्टार्ट करवा। प्रथम कड़ा गरम हो जाता, तेल ढाड़ी देते। तेल गरम हो सारा पर पियाज काटिक देदेवे। पियाज को भल भाव भाजी होगापी छाड़देवे। लो फ्लेम करेंगे। किसी टाइम भाजला लंका दुटा पकईदेवे, कंचा लंका। तेजपत्र दुटा पकईदेवे। पियाज अधा छेंची रखी से गुड़ा पकईदेवे। पियाज को छेचा पकई सारिकी किसी समय पर कलर आसवा पर अदा रसुण पेस्ट पकईदेवे। भल भाव टे कलर आसीजा डालचीनी गुजराती पेस्ट टे पकईदेवे। कलर पर मसला पकईदेवे। गरम मसला टे पकईबे। हल्दी लुण चिकेन मसला सब दे सारिकी भल भाव कषापी छाड़देवे। लास्ट लुण देवे। तो टिके पानी देके कषिबे। मसला भल भाव कषि सारा रखिथ मांस को पकईदेवे। कड़े धोईकी देवे भल भाव। भल भाव घांटी देवे सबको मिक्स कर सारा पर। सिझापी गोटे थाली घोड़े देवे। मझे मझे सब काढ़ी देखिकी ढांकणीटा चेक करेंगे ना तले लग। जे रेडी हो जाए मांस कषा। नेक्स्ट ब्लॉग वेट करंतु।
ভিডিওটিকে ভালো লাগে লাইক, সবসক্রাইব, শেয়ার କରିଦେବେ। ରହୁଛି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।